हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मॉम्स मैजिक बाय जूही। और मैं हूं जूही। और आज मैं एक रेसिपी लेके आई हूं जो कि बहुत ही फायदेमंद है कोल्ड कफ एंड फ्लू के लिए। इसे कहते हैं काढ़ा। हमने काढ़ा बहुत टाइप का सुना है, पिया भी है, और हम बचपन से देख रहे हैं मम्मी, नानी, दादी ये लोग काढ़ा बनाते हैं। तो मैंने कुछ रेसिपी उनसे लिया है और एक काढ़ा बनाया है जो कि बहुत ही फायदेमंद है अगर आपको कफ, कोल्ड या फ्लू है उसके लिए। तो आप चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे जो इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमारे घर पे इजीली अवेलेबल है। तो चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो मैंने यहाँ पे लिया है तुलसी का पाउडर। इसके जगह में अगर आपके पास ना हो तुलसी का पाउडर, तो आप तुलसी का लीफ ले सकते हैं, यानी कि बेसिल लीव्स। यहाँ पे लिया है मैंने लौंग यानी कि क्लोव्स। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है ब्लैक पेपर और दालचीनी यानी कि पेपर जो है काली मिर्च। उसके बाद लिया है मैंने अदरक, फिर लिया है मैंने नींबू, और ये बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट है, ये है पिपरी। ये बहुत ही फायदेमंद होता है अगर आपको कफ है, कोल्ड है। ये आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाता है। और ये सारे स्पाइसेस हमारे घर पे इजीली अवेलेबल है। तो काढ़ा बनाने के लिए हम लेंगे 100 ml पानी। तो चलिए, ये तो सारे इंग्रेडिएंट्स हो गए। उसके बाद हम इन सारे इंग्रेडिएंट को एक खलबत्ते में ग्राइंड करेंगे। नॉर्मली ट्रेडिशनल मेथड से रफली ग्राइंड कर लेंगे। थोड़े थोड़े सारे मसाले जो हैं, स्पाइसेस, वो डाल देते हैं और इसे हमें रफली ग्राइंड करना है, थोड़ा थोड़ा पीसेस में कर लेना है, जिससे कि हमारा जो काढ़ा है वो इसके जितने भी एक्सट्रैक्ट है वो काढ़े में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो चलिए, यहाँ पे मैंने दालचीनी भी मिला दिया, यहाँ पे मैंने लौंग मिला दिया है, पेपर मिला दिया है, अदरक मिला दिया, और इन सबको अच्छे से कूट लेते हैं। तो कूटने के बाद यहाँ पे पानी गरम करेंगे और इसे हम ऐड करेंगे। तो देखते हैं इसका टेक्सचर कैसा बन के आया है। देखिए, रफली ग्राइंड करने के बाद इसमें मैंने पानी नहीं मिलाया है, तो ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। यहाँ पे एक बर्तन में पानी गरम कर लेंगे। 100 ml यहाँ पे पानी लिया है मैंने। पानी को करेंगे थोड़ा सा बॉयल। उसके बाद हमने जो ये मसाले पीस के रखे हैं वो हम इसमें मिला देंगे। यहाँ पे मैंने मसाले जितने भी पीसे थे वो मैं यहाँ पे धीरे धीरे मिला रही हूँ। उसके बाद मैं मिलाऊंगी यहाँ पे तुलसी का पाउडर। ये मैंने ऑर्गेनिक तुलसी का पाउडर यूज़ किया है। अगर आपके पास तुलसी का पाउडर ना हो तो आप घर पे जो हमारी नॉर्मल तुलसी होती है वो आप इसके 8-10 पत्ते इसमें थोड़ा सा चॉप करके या कूट के मिला सकते हैं। तो इसे करेंगे अच्छे से हम बॉईल, जब तक कि ये सारे एक्सट्रैक्ट जो है वो पूरे पानी में अच्छे से घुल ना जाए। और ये जो पानी है उसका कलर धीरे धीरे आप देखेंगे थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो इसे बहुत अच्छे से बॉईल करना है, कम से कम 5 से 6 मिनट तक हमें इसे बॉईल करना है। अगर आपको थोड़ा मीठा चाहिए इसमें तो आप थोड़ा सा गुड़ भी मिला सकते हैं। तो चलिए, ये तो अभी बॉईल हो रहा है। बॉईल होने के बाद हम इसे पूरा जो है स्ट्रेन कर लेंगे एक ग्लास या कोई बर्तन में। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। जैसे कि मैंने बताया, ये थोड़ा सा तीखा बनेगा, तो इसमें आप गुड़ मिलाएंगे तो आप इजीली भी पी सकते हैं, नॉर्मली भी पिया जा सकता है, गुड़ भी आप मिला सकते हैं। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ बूंद नींबू के, यानी कि लेमन का जूस डाला है मैंने। अब गैस को कर देंगे बंद। ये काढ़ा आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको कफ कोल्ड है तो बहुत ही फायदेमंद है, ज़रूर आप ट्राई कीजिए। तो चलिए, अब ये तो उबल गया है 5 से 6 मिनट। अब गैस बंद करके अब इसे हम छान लेते हैं। अगर आपके पास गुड़ नहीं है, जैसे मेरे पास अभी गुड़ अवेलेबल नहीं था, तो मैंने अब यहाँ पे ऐड किया है हनी यानी कि शहद। 1 टीस्पून के करीब यहाँ पे मैं शहद मिला रही हूँ। इसे आप गर्मा गर्म ही पिए, बच्चे भी पी सकते हैं। बच्चों को आप 5 to 10 ml दे सकते हैं शहद मिला के। तो मैंने यहाँ पे शहद ले लिया। अब चलिए इसे शहद को मिला लेते हैं अच्छे से इसमें। इसे स्टर कर लेते हैं एक बार अच्छे से। बहुत अच्छे से ये आप स्टर कीजिए, चाहे कि कोई भी सेडिमेंट्स जो है वो नीचे ना रह जाए। बहुत अच्छे से स्टर करने के बाद इसे गर्मा गर्म पिए, और सर्दी, खांसी, जुकाम जो भी है सब दूर हो जाएगा इस काढ़े से। आप हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही फायदेमंद है। तो चलिए, मेरे चैनल को फटाफट से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पर एक राइट साइड में सब्सक्राइब बटन के पास में बेल आइकन है, उसे ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन, जो भी मैं वीडियोस अपलोड करूंगी उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो बिना मेहनत किए आपको फटाफट से मेरी नई नई रेसिपीज आपको मिल जाएंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये हर्बल काढ़ा बिल्कुल रेडी है। अब सर्व कीजिए, गर्मा गर्म पिए और सर्दी खांसी को दूर भगाएं। तो ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा, और आप ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।